one. All right, let's take it. So we are in the supermarket right now. So Aryan हमें कुछ chocolates दिखाने वाली है Switzerland में, जो कि काफी popular है और इतनी भी expensive नहीं है. So let's follow Aryan. I was expecting that, by the way. भाई, इसने 14 फ्रैंक की ली है 3 चॉकलेट और ये बोल रही है काफ़ी महंगी नहीं है, सबसे सस्ती वाली है. बाप रहे, स्विट्जरलैंड तो सच में महंगा है. तो भाई पैराग्लाइडिंग करके आ चुके हैं हम नीचे और हमारी होस्ट ने एलन ने हमें खिलाई थोड़ी सी स्विस चॉकलेट. देयर शी इज एंड नाउ शी हैज सम टी, हर्बल टी. ऑलराइट, इट्स लुक्स प्रीटी वार्म. Should I put some ice in it? Do you think it's warm? I think it's warm, but I think this ice is cannot be trusted. Can be. But like I'm Indian, I'm immune. I mean, yes. हम ले लेते हैं थोड़ी सी ice, maybe from here, and we'll put it in the tea. There we go. Is it more? I think it's good. Disappeared in a second. All right. This is my favorite chocolate in Switzerland. Alan's favorite chocolate. What's name? 60% dark chocolate with pistachios in it. All right. It's nothing famous or anything. I just found out I really like this one. Mm-hmm. It has green stuff inside. Green is my favorite color. Okay. Mm-hmm. That's good. It says this is chocolate and all, so it's her favorite color. Okay, that's why you have a hat. Wow, it matches. This is our bus. Okay. Should I take this cup with me? If you can, otherwise I will. No, I will. सो गाइज, अब है अभी हम स्विट्जरलैंड के एक अपार्टमेंट में और एलन ने हमें एक काफी इंटरेस्टिंग चीज बताई है. There you go. Yeah, so this door was mandatory for all the apartments to have in Switzerland, like where more than one person lives, like apartment buildings, in case of a war or I don't even know what. But then, yeah, you would hide here. Look. Oh, there's no light. No problem. Okay. And then we could barricade ourselves inside. Uh-huh. My basement is here, so I don't have anything. Uh-huh. But I think my Swiss neighbors are well equipped with canned foods and stuff. In case. But now they stopped it. You don't have to have this door anymore. Mm-hmm. Because I think with the keeping it up every so many years, I had to check it if it still works. Working. And everything is in place. And that just got out of hand and too expensive because nobody ever needs this. तो भाई काफी इंटरेस्टिंग बात पता चली. ये इतनी मोटी दीवार जैसी वॉल है जो कि ओह माय गॉड, इट्स क्रेजी. काफी बड़ा डोर है और ये इसलिए है, और ये हर अपार्टमेंट में मैंडेटरी है स्विट्जरलैंड में, ताकि कोई वॉर हो जाए तो आप यहाँ पे आके छुप जाओ. और यहाँ पे है सारा कैन फूड, वाटर, एवरीथिंग यू नीड टू सर्वाइव. भाई ये काफी इंटरेस्टिंग चीज पता चली यार. वाओ भाई, काफी भारी गेट है. अगर कोई वॉर हो जाए स्विट्जरलैंड में तो यहाँ के लोगों को बचाने के लिए. एंड दिस इज द स्टोरेज एरिया. सो लाइक इज दिस अ कॉमन एरिया और समथिंग? ओके. Okay. And then everybody has their own day. Yeah. I only wash on Tuesdays, technically. Okay. And then so I have to wait. Mm-hmm. And then I cannot wash otherwise. And this is too dry. Yeah. And I like to put my paraglider to dry because basically it's a big plastic bag with strings and I have a cat. And this is one of the only places where it's safe from the cat. Yeah. So, bhai, Alina me bataya ki
स्विट्जरलैंड में मैंडेटरी है ऐसा, एक ड्राइंग एरिया होना, एक वॉशिंग मशीन होना, और हर किसी का एक डे होता है धोने का, कपड़े धोने का। तो एलन का डे है ट्यूसडे, तो वो धोती है ट्यूसडे को क्लोथ्स। काफ़ी इंटरेस्टिंग है यार स्विट्जरलैंड। इट्स नॉट सेम लाइक जर्मनी, इज इट सेम लाइक जर्मनी? No, in Germany everybody has their own washing machine and it's not in the apartment, and so it's usually your personal washing machine, and when you move house you take it with you. Okay. Yeah. मैं एक और इंटरेस्टिंग बात पता चली, यहाँ पे लोग अपने डोर्स को लॉक नहीं करते हैं, दे जस्ट गेट इन विदाउट लॉकिंग बिकॉज इट्स स्विट्जरलैंड। ओह नो, बट नाउ एवरीबॉडी इज गोना कम एंड स्टील माय हाउस। सो ओह, तो जी समय आ गया है इस प्यारे से घर को बाय बोलने का इंटरलाकन में, और हमने बिताया यहाँ दो दिन, थैंक यू। एंड नाउ हम जा रहे हैं मे बी बुडापेस्ट और प्राग, डोंट नो, बट उससे पहले स्विट्जरलैंड में एक बार इंडियन खाना खा लेते हैं। तो मेरा फर्स्ट टाइम होगा इंडियन खाना यूरोप में, तो देखते हैं इंडियन रेस्टोरेंट्स कैसे हैं यहाँ पे। एर आई एम नॉट अलोन, आई एम विद एलिन माय होस्ट, एंड या लेट्स सी हाउ इट गोस। सो दिस इज द ब्यूटीफुल इंटरलाकन इन दिसंबर। स्नैक्स, जी ये है यहाँ की लोकल बस इंटरलाकन की, और एकदम पेटी पैक है, और इसकी एक राइड की टिकट आपको 4 फ्रैंक की कॉस्ट कर सकती है, जो कि काफ़ी महंगी है। और हमारी डेस्टिनेशन आ जाएगी बस अगले 2-3 मिनट में। इन द मीनवाइल वी स्टे हियर इन द बस। तो जी हम आ चुके हैं जहाँ से हम चले थे, इंटरलाकन वेस्ट, और ये था अपना स्टेशन। एनीवेज, एंड वी विल गो एंड ट्राई इंडियन फूड। इट सीम्स एम्प्टी, दैट्स व्हाई। ऑलराइट, ओके लेट्स ट्राई इट, डजंट मैटर। सो दिस इज अ स्मॉल इंडियन रेस्टोरेंट, वी विल ट्राई इट। इट्स सुपर एम्प्टी, इट्स ह्यूज ऑनलाइन, बट आर यू श्योर? या, ऑलराइट लेट्स गो। So let's try this. तो यार हम आ चुके हैं इंडियन रेस्टोरेंट में, spices and whatever. The name is Indian restaurant in Lakhan since 1999. Wow. Breakfast? Almost. But yeah, it's fine. Right. तो भाई sorry, खाने के बाद आपको दिखा रहा हूँ, but हमने order किया था पनीर टिक्का, कढ़ाई पनीर और garlic naan. Sorry यार, पहले मैं video on करना भूल गया. So let's ask Eileen how she liked it. It was very good. It was a lot. Uh-huh. All right. It was spicy for you? Not too much. All right. Definitely spicy, but not too much. Yeah, I liked it a lot. You can see in our face. So like we have the. So जी इंडियन रेस्टोरेंट में हमने डिनर कर लिया है, और रेस्टोरेंट के सामने ही है इंटरलाकन वेस्ट रेलवे स्टेशन, जहाँ से हम हमारी ट्रेन लेंगे टू बर्न एंड देन टू प्राग। तो जी हमारी जर्नी आगे बढ़ चुकी है, और इंटरलाकन से हम निकल चुके हैं बर्न की ओर, और बर्न से हम जाएंगे, सॉरी बेजल, और बेजल से हम लेंगे ट्रेन, नाइट ट्रेन टू प्राग। काफ़ी मस्त टाइम रहा इंटरलाकन में, काफ़ी एक्टिविटीज़ करी, बड़ा मज़ा आया।